गुड मॉर्निंग एवरीवन। सुबह हो गई मामू। फिर आज की सुबह हो गई है और आज की सुबह की शुरुआत भी कौवे को रोटी देने से हुई है और कौवा भी आ गया है बिल्कुल टाइम से और रोटी लेके चला गया है। तो आपको दिखाते हैं विराज क्या क्या मस्तियाँ करते हैं, आज दिन में क्या क्या बदमाशियाँ करते हैं। बने रहिए विराज जोशी ब्लॉग्स के साथ। बनाओ Baba. अभी विराज अपने खिलौनों के साथ खेलने में बिजी हो गए हैं और आज इनको बहुत मज़ा आ रहा है यहाँ बैठकर। चमगादड़ बना रहे हो आप? डॉल्फिन है, ठीक है बना लो। डक है, ये तो डक बनाइए, आप डक बना रहे हो। डक सर्किल गुलाब जामुन इसको बनाया है। क्या बनाया आप बताओ? फिश वाटर बनाया है। ब्लू बनाओ, फिर स्काई ब्लू ऐसा बनाओ। विराज आज सुबह से वेट कर रहा है कि दीदी कब आएगी, दीदी कब आएगी। तो अभी दीदी आई है और विराज खेल रहा है दीदी के साथ। आज हम लोग भी 6 साल के बाद दीदी से मिल रहे हैं। और दीदी गिफ्ट लेके आई है विराज के लिए और विराज बहुत खुश है। विराज ने बोला कि दीदी खोल के भी दिखाओ इस गिफ्ट को। मजा आ रहा है विराज खेलने में ना? अभी इतना बिजी है कि बोलेगा भी नहीं। बेटे है ना, ये रहा ये। ऊपर का हिस्सा बन गया। अच्छा, अरे वाह, विराज ने कार बना रखी है। तो कार के बारे में बता रहे हैं। अभी गर्मी ना, बहुत सारी चीजें बना ली हैं अभी गर्मी में ना। और आप लोग इतना प्यार कर रहे हैं विराज जोशी ब्लॉग्स को, आप लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच एवरीवन। बाय बाय, गुड नाइट, लव यू ऑल।